अरे टॉमी वो देख, वो बच्चा अपनी बॉल लेने सड़क पे जा चुका है और उधर से गाड़ी भी आ रही है। जल्दी चलो उसको बचाते हैं। अरे बेटा रुक जाओ, कहाँ जा रहे हो? सामने से गाड़ी आ रही है, बेटा रुक जाओ। अरे बेटा हटो जल्दी, सामने से गाड़ी आ रही है। अरे मेरी मालकिन तो नीचे आ जाएगी गाड़ी के, जल्दी जाके उन्हें बचाता हूँ। अरे टॉमी क्या हुआ तुम्हें? मालकिन मुझे बचा लो, मैं मरना नहीं चाहता। मालकिन मैंने आपकी जान बचाई है, प्लीज मुझे बचा लो। अरे मालकिन मुझे बचा लो, मालकिन मैं मरना नहीं चाहता। अरे टॉमी तुम्हें कुछ नहीं होगा, तुम जिंदा रहोगे, तुम्हें कुछ नहीं होगा, मैं तुमको बचा लूंगी। तो यार दोस्तों, इस प्यारे से डॉग के लिए एक लाइक तो बनता है।